गाड़ी की नॉइस में शॉकर जो है वो सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट होता है, जो जर्किंग में शॉक में काम आता है, जो पूरे झटकों को एब्जॉर्ब कर लेता है। तो शॉकर अगर ख़राब है तो गाड़ी के अंदर जैसे ही गड्ढे में जाएगी तो ऊपर से एक साउंड आएगा खड़क खड़क का, ये होता है शॉकर। शॉकर का स्प्रिंग इधर है, अगर ख़राब है तो पहले ये साउंड आएगा और दूसरा इस तरफ से ऑयल आना शुरू हो जाएगा, इस तरफ से। ऐसे ही यहाँ पर ये छोटी सी एक लिंक रॉड है, ये वाली, अगर ये भी ख़राब है तो ये भी ऐसा ही एक साउंड करती है। और अगर कटिंग के टाइम पे आर्म में से साउंड आता है तो वो चरचर की आवाज़ आएगी जब आर्म ख़राब हो जाएगी तो।